ओके फ्रेंड्स, तो आज हम देखने वाले हैं अयान फायरवर्क्स का 3 इंच का स्काई शॉट जिसका नाम है रॉकिंग टॉम। एक बॉक्स में एक पीस आता है और ये मुझे 250 रुपये में ही मिला है। अगर आपको ये स्काई शॉट पसंद आता है तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इसका टेस्टिंग वीडियो देखते हैं। जैसा कि आपने देखा, ये स्काई शॉट काफ़ी ज़बरदस्त निकला। इसके जैसे और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल पे प्लीज़ बने रहिएगा। धन्यवाद।